धूप भले ही आजकल हमसे रूठी हुई है, लेकिन इन फूलों की खूबसूरती अभी भी बरकरार है। कुछ दिन पहले इन फूलों को काट कर डिब्बे पर लगाया था और देखिए कितने प्यारे प्यारे खिलने लगे हैं। बारिश में धूप कम होने के बावजूद भी इनमें रौनक बनी हुई है। आजकल हमारे यहाँ दिन भर रिमझिम बारिश और आसमान में बादल ही बने रहते हैं और शाम होते ही घर में बन रही है आज गर्मा गर्म पकौड़े और पूरियां। बाहर बारिश की रिमझिम और अंदर गर्मा गर्म खाना, ऐसी शाम हो तो मजा ही आ जाता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं और हाँ, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। राधे राधे।